जब हिंद महासागर में जाओगे तो पत्थरों की देख के एक लहर कांप जाओगे। समझ नहीं पाओगे इतने पत्थर कहाँ से आए हैं। फिर लोगों को ये बताओगे ये तो श्री रामचंद्र जी ने पुल बनाया था, माता सीता जी को श्रीलंका से वापस लाया था और रावण का विनाश करके दिखाया था। सैटेलाइट से भी उस चीज़ का पता लगाते हैं तो यही बात पाते हैं कि इन पत्थरों ने तो पुल बनाया था, रामचंद्र जी को भारत से श्रीलंका पहुंचाया था। 7,000 ईयर पहले की बात बताते हैं और पत्थरों वाले पुल को आज भी दिखाते हैं। जय श्री राम जी।